Hello everyone. Welcome back to the growth sessions of Soul Companion family. Thank you so much for tuning in. Let's learn something very different today. You know what? लाइफ के जो लेसन्स है ना, बड़े बड़े स्पेशली लेसन्स या इनफैक्ट छोटू छोटू से लेसन्स भी, वो कभी भी किसी एक पर्टिकुलर सोर्स में नहीं मिलेंगे. मीन्स अगर हम सर्च करने जाएं तो कोई ऐसी पर्टिकुलर एक कोई इंसाइक्लोपीडिया नहीं है, कोई ऐसा कोई पर्टिकुलर कहीं पे कंपाइलेशन नहीं है जिससे हमें सारे लेसन्स मिल जाएं. लेसन्स लाइफ के हमेशा हमारे आसपास ही होते हैं. बस ज़रूरत होती है कि हमें एक ओपननेस हो, एक विलिंगनेस हो और हम एक रिसीविंग एंड पे हो उन लेसन्स को समझने के लिए. लेट मी एक्सप्लेन दिस विद एन एग्जाम्पल. आई हैव अ ब्यूटिफुल एग्जाम्पल फॉर यू. हम सब डे देखते हैं, राइट? मीन्स सनराइज से हम सनसेट तक देखते हैं, लेकिन उसमें कितने लेसन्स और कितनी टीचिंग्स होती हैं लाइफ की, कभी हम उसे अनफोल्ड नहीं करते, राइट? जैसे फॉर एग्जाम्पल सनराइज. सन एवरी डे जब वो एक ब्यूटीफुल पॉइज और एलिगेंस के साथ में जब एक डे वापस से स्टार्ट होता है, कभी आपने ये चीज़ इमेजिन की है कि एक डार्क नाइट के बाद में अपने आप को वापस उस एलिगेंस से, उस पॉइज से वापस से एक यू कैन से पॉजिटिविटी को इंडिकेट करते हुए ये कहीं ना कहीं एग्जिबिट करना कि एवरी डार्केस्ट टनल हैज़ ए ब्यूटिफुल बिगनिंग, एवरी एंड हैज़ ए बिगनिंग. सन कितनी हाईएस्ट टेम्परेचर्स में होता है, कितनी हाईएस्ट टेम्परेचर्स में, चाहे तो शायद से सब जगह एक हीट जनरेट कर सकते हैं, दैट टू ऑन अ वेरी हाई नोट. बट उसे पता है कि अगर मैंने अपने आप को एग्जिबिट नहीं किया, कितना बैलेंस आउट नहीं किया, तो शायद से एग्जिस्टेंस लाइफ का बहुत टफ हो जाएगा. और वही उस पॉइज को और एलिगेंस को मेंटेन करते हुए हर डार्क नाइट के बाद, हर डार्केस्ट नाइट के बाद में सन उसी एलिगेंस से, उसी पॉजिटिविटी के साथ, उसी वार्मथ के साथ में हमेशा एक पॉजिटिविटी को, एक होप को इंडिकेट करते हुए एक नई बिगनिंग, एक न्यू आप कह सकते हो होप लेके आता है. इज़न्ट इट अमेजिंग? वो एक जो एलिगेंस है सन के अंदर, जो एक पॉइज है, जो एक आप बोल सकते हो जो एक वार्मथ है, जो एक पॉजिटिविटी दिखाता है, आई थिंक और कोई एग्जाम्पल वो चीज़ कभी भी आपको एक्सप्रेस नहीं कर सकती उस वे में जो एक सन इंडिकेट करता है. तभी सन को प्रे भी किया जाता है क्योंकि उससे इतनी पॉजिटिविटी मिलती है. लेट्स टेक अ स्टेप फॉरवर्ड. जब यही सन, जब ये हाईएस्ट टेम्परेचर्स पे होता है और ये अर्थ के ऊपर या अर्थ सरफेस के ऊपर या सैंड के ऊपर जब अपनी हीट को बेसिकली फॉल करवाता है, तो आपने कभी देखा है कि कितनी तपती होगी धरती या कितनी तपती है रेत, लेकिन वो कभी भी रिटर्न में वो हीट को वापस थ्रो नहीं करती. उसे पता होता है कि कितनी पेशेंस के साथ में उसे अब्जॉर्ब करना है. सैंड जितनी भी गर्म रहे पूरे डे में, नाइट में हमेशा ठंडी रहती है. कहीं ना कहीं ये इंडिकेट नहीं करता है कि हम में कितनी भी हम हीट हाईएस्ट टेम्परेचर्स पे हो, मतलब हम कितनी भी एक आप बोल सकते हो टफ फेजेस से गुजर रहे हो, लेकिन हमें हमेशा उसको उसी वे में अगर हम रिटर्न करेंगे ना, तो बहुत लॉस हो सकता है यूनिवर्स का, आसपास के लोगों का. हमें वो ट्रांसफॉर्मेशन होनी चाहिए. मीन्स अगर मुझ में कोई चीज़ मुझे हर्ट हुई है या कोई चीज़ मुझे किसी ने एग्रेसिवली बोली है, तो ज़रूरी नहीं है कि उसका रिटर्न मैं उसी वे में दूँ. मैं उसका रिटर्न उसमें उसको कन्वर्टर की तरीके से नेगेटिविटी को पॉजिटिविटी में ट्रांसफॉर्म करके दे सकती हूँ. मेरे पास वो एबिलिटी है, मेरे पास वो क्षमता है, मेरे पास वो यू कैन से एक कैपेबिलिटी है. तो वी ऑल कैन बी ट्रांसफॉर्मर्स. इज़न्ट इट अ ब्यूटिफुल एग्जाम्पल? एक और मिस्ट्री अनफोल्ड करते हैं. हमने हमेशा आपने देखा है मूनलाइट देखी है, राइट? एक नाइट में आपने मून और सन की एक कंपैटिबिलिटी देखी है. बातें तो हम सब करते हैं एटर्नल टुगेदरनेस की, एक प्योर रिलेशनशिप की, एक फॉरएवर बॉन्ड की, लेकिन मून और सन से ज़्यादा एटर्नल टुगेदरनेस या आप बोल सकते एक स्पिरिचुअल टुगेदरनेस, एक स्पिरिचुअल बॉन्डिंग, एक प्योर लव, इससे ज़्यादा, इन दोनों के कॉम्बिनेशन से ज़्यादा कोई एग्जाम्पल इसके कंपैरिजन में नहीं टिकती. अपनी प्रेजेंस में, सन की प्रेजेंस में मून कैसे अपने आप को फ्लॉन्ट करता है, कैसे अपनी आप कह सकते हो कितनी कूल वाइब्स को वो पूरी अर्थ पे फॉल करवाता है.
सन अपनी इतनी डोमिनेंस पावर को होते हुए भी कितनी एलिगेंस और कितनी पॉइज से बो डाउन कर जाता है और पूरा सपोर्ट करता है मून को कि वो अपनी जो पर्सनैलिटी उसको फ्लॉन्ट करवा पाए। यही अगर रिलेशनशिप्स में हो कि दोनों अपनी अपनी इंडिविजुअलिटी कैरी करते हों, लेकिन फिर भी पता हो कि किस एलिगेंस से उसे कहाँ बो डाउन करना है और कहाँ सामने वाले को पूरा ब्रीथ करने देना है, पूरा ब्रीथ करने के लिए अलाउ करना है। आई मीन एक अलाउंस तो ऐसा वर्ड है जहाँ पे कहीं पावर शो करती है, बट कहीं ना कहीं अपनी प्रेजेंस में उस सपोर्ट सिस्टम को देते हुए भी सामने वाले को की पर्सनालिटी को पूरा फ्लॉन्ट होने देना है। इससे ब्यूटीफुल एटर्नल रिलेशनशिप या इससे ब्यूटीफुल प्योरिटी ऑफ कनेक्ट किसी और एग्जाम्पल में मेरे को नहीं दिखाई देता। जब हम ये बॉन्डिंग्स देखते हैं तो कहीं ना कहीं वो दिखाई देता है कि ईगो, एक आप बोल सकते हो एक अपनी पर्सनालिटी को इम्पोज करना, ये सारे फैक्टर्स कहीं ना कहीं नलीफाई और फेड अवे होने लगते हैं। बिकॉज जितने भी ये फैक्टर्स हैं वो कहीं ना कहीं ये इंडिकेट करते हैं कि हम अपनी इंडिविजुअलिटी को कैरी करते हुए भी कैसे सामने वाले के साथ में सपोर्ट सिस्टम में खड़े हो सकते हैं, कैसे उसे उसकी ब्रीदिंग में से सपोर्ट कर सकते हैं, कैसे उसकी पर्सनैलिटी की रिस्पेक्ट करते हुए उसकी आप बोल सकते हो उसकी एग्जिस्टेंस के को सपोर्ट कर सकते हैं। बहुत अमेजिंग एग्जाम्पल्स हैं। कभी आपने नाइट में अगर आप कभी लेट नाइट जागे हो तो आपने कभी बालकनी में जाके देखा है या कभी वॉक किया है या कभी आपने विंडो से बाहर देखा है? अगर नहीं देखा तो प्लीज़ इसको ज़रूर ट्राई करना। अदरवाइज़ जो लोग देखते हैं उन्हें पता है कि इतनी अमेजिंग आपको बाहर जो सिनेरियो दिखाई देता है, इट्स सो ब्यूटीफुल। लाइक आप अगर देखोगे ना कभी जब लेट नाइट हो जाता है और एक पिन ड्रॉप सा साइलेंस होता है, इतनी ब्यूटीफुल साइलेंट कॉन्वर्जेशंस होती हैं ना नेचर में। जब आप कभी कभी आप प्लीज़ इस चीज़ को फील करोगे कि जो इनफैक्ट जो लीव्स होती हैं ना छोटू छोटू सी, जब उस पर मूनलाइट पड़ती है ना, दे लुक सो ब्यूटीफुल। ऐसा लगता है जैसे वो स्माइल कर रही हैं। मे बी आपको थोड़ा वियर्ड लग रही होगी ये स्टेटमेंट, बट इट्स ट्रू। जब वो ऐसा लगता है कि ये सारी नेचर, चाहे वो स्ट्रीट लाइट्स हों, चाहे वो छोटे छोटे सी प्लांट्स हो या छोटू छोटू से फ्लावर्स हो या छोटू छोटू सी लीव्स हो, या इनफैक्ट अगर आपको कहीं एकदम ऐसे अनकॉन्शियस वर्ल्ड दिखाई देगा ना छोटे छोटे से, तो आप देखोगे इनफैक्ट स्काई ऐसा लगता है जैसे स्माइल कर रहा हो। इतना ब्यूटीफुल साइलेंट कॉन्वर्जेशंस होती है ना, अगर कोई सुनना चाहे ना तो वो सब सुन सकता है। क्या कहीं ना कहीं ये इंडिकेट नहीं करती हैं कि एक दूसरे से बिना compete किए, एक दूसरे को बिना नीचे दिखाए, एक दूसरे को बिना आप बोल सकते हो कि बिना ह्यूमिलिएट किए, बिना हर्ट किए पैरेलल कैसे चलना है, कि हमें ये नेचर लेसन नहीं सिखाती। ज़रूरी है कि हमें सीखने के लिए ओपननेस होनी चाहिए। जितनी भी ये कॉन्वर्जेशंस या साइलेंट कॉन्वर्जेशंस हम नेचर में देखते हैं, वो कहीं ना कहीं ये इंडिकेट करती हैं कि we should be the contributor in the universe rather than asking कि what society has given to us। हमेशा हम यही पूछते हैं कि मुझे बदले में क्या मिलेगा, या मैंने अगर ये किया तो रिटर्न में क्या आएगा। एक बार करके तो देखें, एक बार सिर्फ यूनिवर्स में उस चीज़ पॉजिटिविटी को थ्रो करके तो देखें। यूनिवर्स अपने आप आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है। ये जितनी भी आपको, जब हम लोग सेंसिटिविटी हम में ज़्यादा होती है, जब हमें थोड़ी सी सेंसिबिलिटी ज़्यादा हो जाती है ना, तो ये जो कॉन्शियस वर्ल्ड और अनकॉन्शियस वर्ल्ड है ना, कॉन्शियस आई मीन कि जहाँ पर आपको लिविंग ऑर्गेनिजम्स अपने आसपास दिखाई देते हैं जो ब्रीथ करते हैं, जो लेकिन जो एक अनकॉन्शियस वर्ल्ड होता है ना, जैसे जो ब्रीथ नहीं करता नेचुरली, जैसे फॉर एग्जांपल स्ट्रीट लाइट्स हो गए, या आपको छोटू छोटू से जो बाहर इक्विपमेंट्स या चीज़ें दिखाई देती हैं, आपको उसमें भी लाइफ दिखाई देने लगेगी। ये जो डिमार्केशन है ना, एक लाइन है ना कॉन्शियस वर्ल्ड की और अनकॉन्शियस वर्ल्ड की, वो डिज़ोल्व हो जाती है द मोमेंट यू हैव सेंसिटिविटी, द मोमेंट यू हैव दैट सेंसिटिविटी। और ये सिर्फ एक ओपननेस, एक ह्यूमैनिटी के लिए सब कुछ। अगर हम अपनी मन की आंखों से देखें ना, एक जो आपका इंटरनल जो एक इंस्टिंक्ट है, जब हम उससे चीज़ों को देखते हैं ना, चीज़ें बहुत अमेजिंग है, लाइफ बहुत अमेजिंग है। और ये सारे लेसन्स आप कभी भी देखोगे, इतना डार्क नाइट होता है, इतना डार्क नाइट होता है, और ऐसा नहीं लगता जैसे कि सारी नेगेटिविटी को, सारी पेन को, सारे एंग्विश को, सारे एंगर को ये डार्क नाइट अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेती है और हमें रिटर्न में देती है एक ब्यूटीफुल मॉर्निंग। फैक्ट है ना।
ये बहुत बार मैंने खुद ने ये चीज़ फ़ील की है। आई विश या आई होप आप लोगों ने देखा हो। और अगर आपने देखा है ना, तो आपने इसके अलावा बहुत सारी ऐसी कॉन्वर्जेशंस देखी होंगी। सीखने के लिए वर्ल्ड ओपन है, बट सीखने के लिए हमें एक विलिंगनेस होनी चाहिए। और ये जो नेचर का जो बैलेंस है ना, ये बहुत अमेजिंग है। सो लेट्स टेक अ प्लेज कि हम भी कंट्रीब्यूटर बन पाएँ, रादर देन आस्किंग कि सोसाइटी ने हमारे लिए क्या किया है। ये चैनल स्टार्ट या इनिशिएट करने का पर्पस भी यही है कि हम जितने भी लोग ये वीडियोस देखते हैं, अगर उसमें से 2 लोग भी या कुछ पर्टिकुलर, या आप कह सकते हो कुछ हैंडफुल लोग भी कुछ पॉजिटिव हो पाएँ, या कुछ थोड़ी सी उनको पॉजिटिविटी आए, या वो स्माइल कर पाएँ, मोर देन इनफ फॉर मी। इससे ज़्यादा, इससे बहुत ज़्यादा मेरी डिमांड कभी भी नहीं रही। सिर्फ इतना ही था कि अगर मैंने कुछ सीखा अपने एक्सपीरियंस से, तो मैं आपके साथ शेयर कर पाऊँ, कुछ पॉजिटिविटी दे पाऊँ। और बाकी सब के लिए ऊपर क्रिएटर और सुप्रीम है देखने के लिए। सो लेट्स बी द कंट्रीब्यूटर। और अगर आपने भी कुछ ऐसे लेसन्स या ऐसी कुछ टीचिंग्स देखी है ना आसपास, डू शेयर देम इन द कमेंट बॉक्स। बहुत जब हम अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करेंगे तो शायद कुछ नया मैं भी सीख जाऊँ। तो प्लीज़ डू दैट। एंड आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ शेयर करना, और ताकि बाकी लोग भी ये कुछ टिप्स, या आप बोल सकते हो कि कुछ पर्टिकुलर जो हम मोमेंट्स शेयर करते हैं आपस में एज ए फैमिली, वो फ्लरिश हो पाएँ और लोग भी उससे कनेक्ट हो पाएँ, लोग अपने आप को कनेक्ट फील करा पाएँ। थैंक यू सो मच। टिल देन वी मीट नेक्स्ट टाइम। Do take care of yourself. Stay safe. God bless every soul. Please take care.